गंजाम जिला सब्धा लोक और चित्रालय कारीगर संघर साधारण बैठक आंकुली स्थित पश्चिमेश्वर मंदिर प्रांगण में सभापति श्रीकांत कुमार दले अध्यक्षतार अनुष्ठित हो जायछि। एथिरे संपादक दुर्गा प्रसाद आचार्य मुख्य अतिथि रूपे जोग दैथिबा बेले मुख्य वक्ता भावे नृत्याचार्य सुभाष चंद्र साहू रोशन एवं सम्मानित अतिथि भावे संसार अनुष्ठानर संपादक रमेश चंद्र साहू डॉक्टर गुरुचरण पात्र प्रमुख जोग दैथिले। संघर मुख्य उपदेष्टा सीमांत नटराज डॉक्टर तिरुपति साहू को दक्षिण ओडिशा वरिष्ठ कलाकार संघर सभापति भावे चयन करा जायथिबारु तांकु एठारे संघ पक्षरु पुष्पगुच्छ प्रदान पूर्वक संबर्धित करा जायथिला। संघ संपादक शिवराम सेठी स्वागत भाषण प्रदान करथिबा बेले कार्यकारी सभापति डम्बरुधर प्रधान अतिथि परिचय प्रदान करथिले। उपसभापति शरदचंद्र दास धन्यवाद अर्पण करथिले। प्रशांत सेठी, रविंद्र प्रधान, मनोज साहू, प्रफुल्ल नायक, शिवराज सेठी, संतोष रणा, चंद्रशेखर रणा, सुदर्शन नायक, बसंत सेठी प्रमुख एथिरे सहयोग करथिले।